तो नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से आप सभी लोगों का स्वागत है हमारे इस YouTube चैनल मास्टर जी पे। तो दोस्तों, आज की ये वीडियो है हमारे इस चैनल पर चलाई जाने वाली सवाल जवाब सीरीज की 17वीं वीडियो, जिसमें आज मैं देने वाला हूं आप सभी लोगों के द्वारा पूछे गए उन सवालों के जवाब जो सवाल आप लोगों ने हमारी इस पिछली Q&A वीडियो में हमसे मास्टर जी लगाकर पूछे थे। तो आज की इस वीडियो में मैं कोशिश करूंगा कि आप लोगों के ज्यादा से ज्यादा सवालों के जवाब इस वीडियो में आप लोगों को मिल सकें। तो इस वीडियो को एक लाइक करते हुए चलिए शुरू करते हैं आज की इस वीडियो को। तो आज की इस वीडियो का जो सबसे पहला सवाल हम ले रहे हैं वो है विशाल रॉय जी की तरफ से। ये लिखते हैं, मेरा नाम है विशाल रॉय, मेरे पास 1943 का किंग जॉर्ज 6 का 1 रुपये का कॉइन है जो कि सिल्वर से बना हुआ है। इस कॉइन की कीमत क्या है? ये सवाल मैं चौथी बार पूछ रहा हूँ, प्लीज मेरे इस सवाल का जवाब जरूर दीजिएगा, धन्यवाद। तो विशाल जी, आप जानना चाहते हैं इस तरह के 1 रुपए के 1943 के 1 रुपये के सिक्के के बारे में। तो उस समय इस तरह के 1 रुपए के सिक्के बनाए जाते थे हाफ सिल्वर के, यानी कि इनमें सिर्फ 50% ही चांदी हुआ करती थी। तो इस तरह का 1943 का ये 1 रुपये का कॉइन काफी स्केयर माना जाता है और ऐसे एक सिक्के की यूएनसी कंडीशन में कीमत चल रही है लगभग 800 रुपए से 1000 रुपए के बीच में। मगर दोस्तों, 1943 के 1 रुपये के इस तरह के सिक्कों में एक रेयर वेराइटी भी आती है, जिस सिक्के को मैं अपनी आने वाली किसी अगली वीडियो में कवर करूंगा। तो यहाँ पर रामचंद्र जी लिखते हैं, मेरे पास 1989 का 25 पैसे का कॉपर निकल का सिक्का है जो कि है मुंबई मिंट का, इसकी कीमत क्या होगी? तो 1989 का इस तरह का कॉपर निकल का 25 पैसे का सिक्का जो कि बॉम्बे मिंट से बनाया गया था, वो सिक्का एक कॉमन कॉइन है और उसकी कीमत चल रही है लगभग 5 रुपए से 15 रुपए के बीच में। मगर दोस्तों, 1989 के कैलकाटा मिंट के सिक्के स्केयर और हैदराबाद मिंट के सिक्के रेयर की कैटेगरी में आते हैं, यानी कि 1989 का सिक्का अगर आपको कैलकाटा मिंट का मिल जाए तो उसकी कीमत चल रही है लगभग 25 रुपए से 50 रुपए के बीच। वहीं इसमें जो 1989 का हैदराबाद मिंट का सिक्का है, ये सिक्का आपको यूएनसी कंडीशन में लगभग 3000 रुपए का मिलेगा। हालांकि कंडीशन फाइन टू एक्स्ट्रा फाइन होने पर ये कीमतें लगभग 1000 से 2000 रुपए के आसपास भी हो सकती हैं। तो यहाँ पर एमडी निहाल जी लिखते हैं, आपका वीडियो बहुत अच्छा होता है और आप सही नॉलेज देते हैं। सर, मेरे पास 1 रुपये 1887 विक्टोरिया एम्प्रेस का सिल्वर कॉइन है, इसकी क्या मार्केट प्राइस है? प्लीज आंसर मी। तो निहाल जी, 1887 का इस तरह का 1 रुपये का विक्टोरिया एम्प्रेस का कॉइन जो कि फुल सिल्वर में बनाया गया था, ये सिक्का आपको फाइन कंडीशन में दिला सकता है लगभग 700 रुपए। और अगर आपके सिक्के की कंडीशन बेस्ट यानी कि यूएनसी कंडीशन में हो तो उसकी कीमत लगभग 2000 रुपए से 2500 रुपए तक चल रही है। तो अगला सवाल है आयुष वर्मा जी की तरफ से। ये लिखते हैं, सर थैंक यू फॉर फेस कैम वीडियो, माई क्वेश्चन इज व्हाट इज द प्राइस ऑफ हाफ पाइस 1906 ऑफ किंग एडवर्ड 7, यानी कि ये जानना चाहते हैं 1906 के हाफ पाइस के इस तरह के दिखने वाले सिक्के की कीमत। तो यहाँ पर मैं आप सभी लोगों को बता दूं कि 1906 में इस तरह के हाफ पाइस के सिक्के दो अलग अलग मेटल्स में बनाए गए थे। एक थे कॉपर मेटल के सिक्के और दूसरे सिक्के जो बाद में आए थे वो थे ब्रॉन्ज के बने हुए, जिसमें अगर आपके पास है ये 1906 का ब्रॉन्ज का सिक्का तो ये सिक्का आता है स्केयर की कैटेगरी में और इस सिक्के की फाइन कंडीशन में कीमत शुरू होती है लगभग 200 रुपए से और यूएनसी कंडीशन में ये सिक्का 5000 या उससे ऊपर भी जा सकता है। हालांकि कॉपर का बना हुआ इसी तरह का 1906 का हाफ पाइस का ये सिक्का कॉमन की कैटेगरी में ही आता है, जिसकी कीमत फाइन कंडीशन में शुरू होती है लगभग 100 रुपए से और यूएनसी कंडीशन में जाती है लगभग 1200 रुपए से 1800 रुपए के बीच में। तो यहाँ पर शिवराज सावंत जी लिखते हैं, मेरे पास 10 रुपए का 111000 नंबर का यूज्ड कंडीशन का नोट है, गवर्नर है शक्तिकांत दास, ईयर है 2019, इसकी क्या वैल्यू होगी? तो अगर इस सीरियल नंबर को देखें तो ये है एक सेमी फैंसी नंबर, मगर दोस्तों इस तरह के नंबर इस तरह के नए नोटों में कोई काम के नहीं है, यानी कि ऐसा 10 रुपए का नया नोट आपको ज्यादा से ज्यादा 20 से 25 रुपए ही दिला सकता है। हालांकि अगर आपको पर्सनली इस तरह के नंबर्स को कलेक्ट करने का शौक है तो आप इस तरह के नोटों का सेट बना सकते हैं, यानी कि इसी तरह से 222000 और आगे ऐसे ही 3 4 5 6 7 8 और 9 तक इस तरह के नोटों के सेट्स भी काफी अच्छी कीमतों पर बिकते हैं। तो यहाँ पर आर्यन सैन जानना चाहते हैं 5 रुपीज क्वाइन 2009 नोएडा मिंट प्राइस, यानी कि इस तरह का दिखने वाला 5 रुपए का 2009 का सिक्का। तो 2009 में इस तरह के सिक्के बॉम्बे, कैलकाटा और हैदराबाद की मिंटों से बने थे और इसमें नोएडा मिंट के सिक्के तो बने ही नहीं थे। अगर आपके पास 2009 का ऐसा कोई नोएडा मिंट का सिक्का है तो आप उसकी इमेज हमें इस ईमेल आईडी पर भी भेज सकते हैं। हालांकि मेरी जानकारी के हिसाब से ऐसा कोई 5 रुपए का 2009 का नोएडा मिंट का सिक्का बना ही नहीं है। वहीं इस तरह के 2009 के बाकी के सिक्के भी कॉमन की कैटेगरी में ही आते हैं, जिनकी अभी कोई खास वैल्यू भी नहीं है। तो अगला सवाल है सूरज कुमार जी का। ये लिखते हैं, व्हाट इज द प्राइस ऑफ 1
₹1 नोट 1973। यानी कि ये जानना चाहते हैं एमजी कॉल जी के सिग्नेचर वाले इस तरह के 1973 के नोटों की कीमत। तो इस तरह के नोट नॉर्मल सीरियल नंबर में तो कॉमन ही माने जाते हैं और ऐसे 100 नोटों के एक यूएनसी पैकेट की जो कीमत है वो चल रही है लगभग 1500 रुपए के आसपास। वहीं इस तरह के लूज नोट आपको मिल सकते हैं लगभग 5 रुपए से 10 रुपए के बीच में। तो यहाँ पर BL चौधरी जी लिखते हैं मेरे पास सेल्यूलर जेल पोर्ट ब्लेयर का 1997 का ₹1 का कॉइन है, इसकी क्या प्राइस होगी? तो ₹1 के इस डिजाइन के फेरेटिक स्टेनलेस स्टील के सिक्कों की कीमत की बात करें तो ये सिक्के जारी हुए थे बॉम्बे, कैलकाटा, हैदराबाद और नोएडा की मिंट से, जिसमें से नोएडा मिंट का सिक्का स्क्वायर की कैटेगरी में आता है जिसकी कीमत चल रही है लगभग 10 रुपए से 50 रुपए तक। वहीं बाकी के सिक्के कॉमन की कैटेगरी में ही आते हैं और उनकी कीमत फाइन कंडीशन में शुरू होती है 5 रुपए से और यूएनसी कंडीशन में जाती है लगभग 20 से 25 रुपए तक। तो यहाँ पर गोपाल गर्ग जी जानना चाहते हैं 8 आना कॉइन वैल्यू 1919 इन यूएनसी कंडीशन, यानी कि 1919 के इस तरह के दिखने वाले 8 आना के सिक्के की यूएनसी कंडीशन में कीमत। तो ये सिक्का एक्चुअल में काफी ज्यादा रेयर सिक्का माना जाता है और 1919 में इस तरह के 2 अलग अलग मिंटों के सिक्के आए थे जिसमें थे बॉम्बे और कैलकाटा मिंट के सिक्के और इस तरह के 1919 के 8 आना के सिक्कों की जो कीमत है वो यूएनसी कंडीशन में चल रही है लगभग 8000 से 12000 रुपए के बीच में और वेरी फाइन टू एक्स्ट्रा फाइन कंडीशन में ये सिक्के लगभग 3000 से 8000 रुपए के बीच में मिलते हैं। तो यहाँ पर अगला जो सवाल है वो है प्रसिंग बाल जी का। ये लिखते हैं कि मैं आपके चैनल के माध्यम से यह जानना चाहता हूँ कि 5 रुपए का पंडित जवाहरलाल नेहरू वाला स्मारक सिक्का जिसका वजन लगभग 10 ग्राम है, क्या ये रेयर सिक्का है और इसकी वैल्यू क्या है? तो सर 5 रुपए का ये जो स्मारक सिक्का है जिसको कि जवाहरलाल नेहरू की जन्म शती के अवसर पर जारी किया गया था, इस सिक्के का वजन था 12.5 ग्राम और इसको बनाया गया था कॉपर निकल से। तो ये सिक्के बनाए गए थे बॉम्बे और हैदराबाद की मिंट से और ऐसे दोनों सिक्के कॉमन की कैटेगरी में आते हैं जिनकी कीमत चल रही है लगभग 30 रुपए से 70 रुपए के बीच में। लेकिन इस तरह के सिक्कों में एक रेयर वेराइटी भी आती है जिसके बारे में शायद मैंने किसी वीडियो में बताया है या फिर अगर नहीं बताया होगा तो मैं इस टॉपिक पर जल्द ही एक डेडिकेटेड वीडियो बना दूंगा। तो यहाँ पर लईक अहमद लिखते हैं ₹1 1918 और 1911 के ₹1 के सिक्के की क्या कीमत होगी? तो 1918 के इस तरह के ₹1 के सिक्के की बात करें तो ये सिक्का काफी ज्यादा कॉमन सिक्का माना जाता है और इस तरह के 1918 के ₹1 के सिक्के की जो कीमत है वो फाइन कंडीशन में शुरू होती है लगभग 650 रुपए से और जेम यूएनसी कंडीशन में जाती है लगभग 1000 रुपए तक। वहीं 1911 और इस तरह के जॉर्ज फिफ्थ के बाकी के ₹1 के सिक्कों के बारे में मैं पहले से ही एक वीडियो बना चुका हूँ जिसका लिंक आपको ऊपर आई बटन में मिल जाएगा। तो यहाँ पर यादव शानी जी लिखते हैं सर आई वांट टू नो द प्राइस ऑफ ₹5 रिम गवर्नर YV रेड्डी। तो गवर्नर YV रेड्डी के हस्ताक्षर वाले इस तरह के ₹5 के जो नोट आते हैं वो थे इस तरह के गांधी सीरीज के ट्रैक्टर वाले नोट और YV रेड्डी के साइन वाले इस तरह के 3 अलग अलग इश्यूज आते हैं जिनमें एक थे प्लेन इंसेट, दूसरे थे L इंसेट और तीसरे थे R इंसेट वाले नोट, जिनमें से प्लेन इंसेट और L इंसेट वाले नोट कॉमन की कैटेगरी में ही आते हैं। यानी कि ऐसे एक पूरे रिम की कीमत लगभग 7000 रुपए से लेकर 10,000 रुपए तक चल रही है। वहीं अगर आपके पास YV रेड्डी का थर्ड इशू जिसमें इंसेट होता है R तो इस तरह के नोट रेयर की कैटेगरी में आते हैं और ऐसे एक नोट की यूएनसी कंडीशन में कीमत लगभग 150 रुपए से 400 रुपए के बीच में चल रही है। तो ऐसे नोटों की पूरी रिम आपको दिला सकती है लगभग 1.5 लाख रुपए से 4 लाख रुपए के बीच में। और दोस्तों जिन लोगों को नहीं पता है कि रिम क्या होती है तो ऐसी एक रिम में होते हैं 10-100 नोटों के पैकेट, यानी कि ऐसी एक पूरी रिम में होते हैं 1000 नोट। तो यहाँ पर तेजस्वी महामुनि लिखते हैं सर मेरा नाम है राहुल महामुनि, मेरा सवाल है कि किसी ऑक्शन हाउस में भाग लेने के लिए क्या फीस लगती है और उसमें भाग लेने की क्या प्रोसेस होती है? तो राहुल जी ऑक्शन हाउसेस के जरिए कैसे आप अपने सिक्के और नोटों को सेल कर सकते हैं इस टॉपिक पर मैंने पहले से ही एक डेडिकेटेड वीडियो बनाई हुई है और इस वीडियो का लिंक आपको ऊपर आई बटन में मिल जाएगा, यहाँ पर क्लिक करके आप इस वीडियो को भी देख सकते हैं। तो यहाँ पर आसिफ शाह जानना चाहते हैं 1956 के ₹1/2 के सिक्के की कीमत। तो 1956 का इस तरह का दिखने वाला ₹1/2 का सिक्का जो कि प्योर निकल से बना हुआ होता था, ये सिक्का एक कॉमन कॉइन है जिसकी कीमत लगभग 15 रुपए से 70 रुपए के बीच में चल रही है। तो यहाँ पर अगला कमेंट है फरहान राजपूत जी का। ये लिखते हैं गुड मॉर्निंग, आई सी योर वीडियोज रेगुलरली एंड योर वीडियोज आर वेरी वेरी नाइस। सर मेरे पास एक 20 रुपए का नोट है जिस पर साइन है डी सुब्बा राव जी के, मगर नोट है 2014 का, लेकिन 2014 में गवर्नर थे रघुराम राजन जी। सर क्या ये नोट एक म्यूल नोट है? प्लीज आंसर इन योर नेक्स्ट वीडियो। तो जी हाँ फरहान
हाँ जी, ये 20 रुपए का नोट एक म्यूल नोट है जो कि मेरे कलेक्शन में भी मौजूद है। और इसके अलावा भी 2014 में इस तरह के कुछ और भी म्यूल नोट्स आए थे, जैसे कि इस तरह का 100 रुपए का ये नोट जिस पर भी साइन थे डी सुब्बा राव जी के, और ये नोट भी था 2014 का। तो इसी तरह से ये 2014 का नोट भी एक म्यूल नोट है जो कि अभी कोई बहुत ज्यादा रेयर तो नहीं है, और इसकी यूएनसी कंडीशन में आप कीमत मान सकते हैं लगभग 50 रुपए से 150 रुपए के बीच में। हालांकि इस तरह के नोटों की फ्यूचर में कीमतें बढ़ सकती हैं, और इस तरह के दूसरे म्यूल नोटों पर जल्द ही एक अलग से वीडियो आएगी। तो आप सभी लोग ये जरूर ध्यान रखिएगा कि आप लोगों ने इस चैनल को सब्सक्राइब करके उस बेल बटन को ऑल पे सेलेक्ट कर रखा है, क्योंकि सिर्फ तभी आप लोगों को मिल पाएंगी हमारी आने वाली सारी वीडियोस की नोटिफिकेशंस, और आप देख पाएंगे उन सारी वीडियोस को सबसे पहले। तो दोस्तों आई होप कि आज की इस वीडियो से आप लोगों को कुछ नया सीखने को जरूर मिला होगा। लेकिन अगर आपके मन में भी भारतीय सिक्के या नोटों से जुड़ा हुआ कोई भी सवाल है तो आप अपने उस सवाल को भी इस वीडियो के कमेंट बॉक्स में #मास्टरजी लगाकर हमसे पूछ सकते हैं। लेकिन इससे पहले कि आप लोग अपना सवाल नीचे कमेंट करें, मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि आप हमारी पुरानी Q&A वीडियोस को भी जरूर देख लें, क्योंकि हो सकता है आपके सवाल का जवाब हमारी किसी पिछली Q&A वीडियो में ही छुपा हुआ हो। तो पिछली सारी Q&A वीडियो आपको मिल जाएंगी ऊपर आई बटन में, वहाँ क्लिक करके आप हमारी पिछली वीडियोस को भी देख सकते हैं। तो दोस्तों इस वीडियो को लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा, और अगर आप भारतीय सिक्के और नोटों से जुड़ी हुई इसी तरह की वीडियोस को आगे भी देखना चाहते हैं तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके उस घंटी के बटन को ऑल पे सेलेक्ट कर लीजिएगा, जिससे कि आप लोगों को मिलती रहेंगी हमारी आने वाली सारी वीडियोस की नोटिफिकेशंस, और आप देख पाएंगे उन सारी वीडियोस को सबसे पहले। तो आज की हमारी इस वीडियो में इतना ही, और आप सभी लोगों का इस वीडियो को पूरा अंत तक देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।